As I told that it's good to see you back, everyone. Anna. So good morning to all of you. I don't think that I should need to give you any introduction of mine, but still, I think some of the sections are new for me. And they are, I think section 5F, doesn't know about me. बाकी के सारे बच्चे तो मुझे जानते हैं. डी बी को मैंने पढ़ाया है, ई को भी पढ़ाया है. डी को तो कंटिन्यूअस 2 years पढ़ाया है मैंने, 3 and 4. Anyways, so what to do today? Today is, I think I've got an arrangement class on place of Arjun Upadhyay sir. And मैं हमेशा बोलती हूँ कि मैथ्स इज अ नाइटमेयर फॉर मी. एक डरावना सपना है मेरे लिए मैथ्स. दूर से ही मैं उसे नमस्कार करती हूँ भाई, कि भाई मेरे बस की बात नहीं, तो मैं आपको मैथ्स तो डेफिनेटली नहीं पढ़ाऊंगी. मेरा सब्जेक्ट है लैंग्वेज. जैसे बच्चे जानते हैं मैं इंग्लिश टीचर, और कभी कभी आप लोग भी ग्रुप वगैरह अगर देखते हो तो समटाइम्स आई यूज टू शेयर सम थिंग. But you already have a good teacher. That means बहुत अच्छे टीचर हैं, and I know वो बहुत अच्छे से आप लोगों के बारे में हर एक टॉपिक को क्लियर किए होंगे. But I thought instead of wasting time, why should not I should discuss with you a topic from English grammar? 40 मिनट का टाइम हम क्यों वेस्ट करें, कुछ अच्छा करें. But still, I want some options from your side. आप अगर कोई टॉपिक चाहते हो कि मैं उसी को डिस्कस करूं तो आप बता सकते हो. अदरवाइज मैंने एपोस्ट्रॉफी सोचा था कि आज आप लोगों के साथ में एपोस्ट्रॉफी डिस्कस करूंगी. तो यू कैन रेज योर हैंड एंड हैव योर क्वेरी और सजेशंस दैट यू वांट टू हैव इन दिस क्लास. इंग्लिश का कोई चैप्टर हो या फिर ग्रामर का कोई टॉपिक हो, आप अगर चाहते हो तो मैं उसको एक्सप्लेन कर दूंगी. क्योंकि क्लास 5 मैं पढ़ा रही हूँ. So I have an idea. One hand raise is there. Aditi Jha. Okay. Some is, first one is Pushkar. Pushkar, good morning. Unmute yourself. Yes, ma'am. Good morning, ma'am. Good morning. You want to say something? Yes, ma'am. My what? English reader book. My English reader book. Ma'am? And what which chapter you want to discuss? Man, the boy who borrowed. That's a very simple story. What is, I think sir has explained you the story, but main summarized way mein samjha dun ya koi khas topic hai, paragraph hai, question hai jo aap chahte ho ki main usko samjha. Story main aapko bata dun. Pushkar? Yes, ma'am. Any particular? Ma'am, show mein bata dijiye. Okay, fine. Now keep yourself mute. Aditi Jha, unmute yourself. Yeah. Aditi, good morning. Just keep your camera on your face. What should I do with having visuals of your curtains? Lovely curtains. But apna face dikhaoge to samajh mein aayegi mujhe baat. Yeah. Are you trying to waste my time, Aditi? Then I'm smarter than you. Now keep yourself mute. And if you're trying to make me fool, so that is, you will not. Aap nahin kar paoge. Keep yourself on mute, otherwise I will remove you. Abhi kabhi class ke bahar kar dungi. Theek hai? Agar kuch bolna hai, to bolo. Nahin to mute pe jao. Next. Yes, Aastha. Aastha, unmute yourself. Are we getting the option, Aastha? Sir, hila ke batao, yes or no? So, unmute karo apne aap ko. No, no, your voice is not coming, Aastha. Your voice is not coming. Aditi Singh, unmute yourself. Yes, ma'am. What you want to ask, beta? Kya puchna hai? Yes. I wanna say you that ma'am, you ma'am, you should make us today taught chapter 5 verbs worksheet 4. The practice book.
See that sir is doing with you, na Aditi. Sir is doing with you, ma'am. So let him do. Yeah. I will not interfere in that, na. Because right now he is your teacher. Any topic that you want to explain, that is my class. The question from your side. That is the thing I want to have suggestions from your side. Harsh, इतना गुस्सा में क्यों देख रहा है हर्ष? कितने दिन बाद टीचर को देखेगा तो स्माइल नहीं देगा, एकदम गुस्से में देख रहा है हर्ष? क्यों इतने गुस्से में देख रहा है? श्लोक पांडे, अनम्यूट योरसेल्फ। गुड मॉर्निंग मैम। गुड मॉर्निंग श्लोक। फर्स्ट ऑफ ऑल सिट डाउन श्लोक। आई डोंट लाइक किड्स लाइंग ऑन द बेड ड्यूरिंग द क्लास सिचुएशन। आई डोंट लाइक देम। आई एम सॉरी but this is my concern. You can't lie while you are attending a classroom and you are in the classroom. You have to sit properly. Can you please sit properly? Shlok, seedhe baith jaiye. No. Behave like you are sitting in a classroom. You are attending a classroom. Virtual hai, but hai to classroom hi na. Chalo, bolo Shlok. Bolo. Main the limit of mind padhaiye na. Limits of mind padhaiye. Achha, theek hai. That means nobody wants to have grammar. किसी को ग्रामर नहीं पढ़ना है ना? ठीक है. तो जब सबसे पहले मैं चलूं, जिसने मुझे सबसे पहले कहा कि मैम आप मुझे आराध्या वर्मा अनम्यूट योरसेल्फ अनमोला आप बच्चों yes, बोलो जल्दी यू जल्दी बोलो ताकि मैं शुरू करूं कुछ पढ़ाना. मैम वी वांट टू रीड द चैप्टर ऑफ थैंक यू रिंकू. Thank you, Rinku. Okay. And Anmola, what about you? Ma'am, grammar. Grammar mein. See, I have a PPT right now on my screen. Mere paas hai. Maine open karke rakha tha. First topic ka. Main discuss kar do usko, Anmola. Is it okay with you? Yes. Yes. Okay. Yes. So let me first have the things which earlier I got a request from. The first boy who was Pushkar, he asked ma'am the story of boy who borrowed. As everyone knows, that was a story written by Enid Blyton. You know, he was the writer of that story. And there was the protagonist whose name was Benny. You know, everyone has hobbies in their life. You know, up to age. Not about you, everyone. Has hobbies. Hobbies are so much so the things which you would like to do. जिसको हम enjoy करके करते हैं, मजा करते हैं ना? पढ़ाई की तरह नहीं है. अगर हाँ, maybe some students like reading also. Study are their hobby. Like me, I used to love read novels, English novel, Hindi novels. Doesn't matter. कोई भी किताब हो, मुझे अच्छा लगता है. That is my hobby. है ना? And that same day, the Benny, who is the leading character of this story, the boy who borrowed, is having a hobby of reading. कोई किताब उसके लिए छोटा नहीं था, बड़ा नहीं था actually. उसको कोई किताब शुरू से लेके अंत करने में maximum half an hour लगता था, है ना? तो उसकी मदर उसको हमेशा बोलती थी कि तुमको कोई ऐसी बुक चाहिए, वो डिक्शनरी हो जो कभी खत्म नहीं हो, है ना? Can you imagine anyone can read dictionary within half an hour? No one. है ना? मेरा तो देख मैम आधा दिन में हाफ एन आवर हाफ अ डे हां दैट्स ओके बट आई कांट इमेजिन तो किताब का साइज देख के ही पहले प्रणाम करूंगी भाई एक एक पेज दो पेज पढ़ के तो मेरे को नींद आना शुरू हो जाएगी मैक्सिमम मैं पढ़ू तो 5 to 6 पेज 10 पेजेस दैट्स इट बहुत इंटरेस्टिंग हुआ तो उसके बाद नींद आ जाती मुझे आ जाती है आई डोंट नो अबाउट यू मुझे नहीं मालूम आप कितना पढ़ते हो बट पढ़ती हूँ बेनी के साथ था कि उसको बहुत अच्छा लगता था बट उसकी फाइनेंशियल कंडीशन ऐसी नहीं थी दैट ही कैन बाय ऑब्वियसली अगर आधे दिन में किताब खत्म या आधे घंटे या एक घंटे में जो भी टाइम अगर खत्म कर ले नोबडी कैन बाय एवरी डे अ न्यू बुक आई डोंट थिंक सो सेम इज हैपनिंग विद बेनी आल्सो हिज फैमिली कंडीशन हिज फाइनेंशियल कंडीशन वाज नॉट सो गुड that his family can afford to buy a new book for Benny every day. So he on the there was few occasions jab jaise hamare bachpan mein hame yaad hai jab hum we were at my childhood aapki umar mein the to hum logo ko pure saal mein gift do baar milte the wo kuch bhi hota hai na like wrist watch ya fir clothes dresses whatever maybe birthday mein or christmas mein क्रिसमस नहीं क्रिसमस तो नहीं मेरे लिए था बेटा
बर्थडे भी मैटर नहीं करता था हमारे वक्त में, है ना, आज की तरह. हाँ, मम्मी, माय मदर यूज टू कुक डिशेस, माय फेवरेट डिशेस, मंदिर जाना, दैट्स इट. बट होली एंड दशहरा वेर द टू ओकेजन्स व्हेन वी यूज टू गेट गिफ्ट्स फ्रॉम आवर पेरेंट्स, है ना. देखो उस वक्त इट्स अ लॉन्ग टाइम, तो वहाँ फिक्स्ड होता था, इनकम फिक्स्ड होते थे, फैमिली मेंबर्स ज्यादा होते थे, अर्निंग मेंबर्स कम होते थे, तो वहाँ पे फिक्स करना पड़ता था. तो वी आर हैविंग दैट टाइम. बेनी के साथ भी यही था, उनका फाइनेंशियल कंडीशन, दे वर नॉट बिलोंगिंग फ्रॉम अ वेरी गुड फैमिली और द हाई क्लास, तो उनको क्रिसमस के वक्त या बर्थडे के वक्त कभी उनको गिफ्ट मिल जाती थी. एंड द नंबर ऑफ बुक्स ही वॉज हैविंग वॉज ओनली 8. ठीक है, 8 थी. बट अभी इसने क्या किया, इसने अपने फ्रेंड्स से, कुछ फ्रेंड्स से बुक्स बोरो करना शुरू किया. ठीक है, एंड ही स्टार्टेड रीडिंग. अपने वो पढ़ाई की पढ़े बिना वो रह नहीं सकता. इनिशियली वो भूल जाता था, चीजें लेता था और भूल जाता था. लेकिन जब उसने ये देखा कि बोरोड बुक से ही उसका जो बुक शेल्फ जहाँ सिर्फ 8 बुक हुआ करती थी, अब वो धीरे धीरे भरने लगे. इट्स उसको बहुत अच्छा लगा, है ना. ये हम लोगों को भी अच्छा लगता है, भरा भरा ड्रेस, भरा भरा फ्रिज, है ना, फ्रूट्स वेजिटेबल्स और स्वीट डिश से, राइट, बड़ा अच्छा लगता है. तो उसको ये फर्क नहीं पड़ा था कि दैट वॉज नॉट हिज. अब उसने क्या किया, उसने एक हैबिट बना ली, वो बुक चीजें लेता था और लौटाता नहीं. Why? Because now he is feeling good by looking towards his bookshelf. But one day something happened unusual that was very strange for Benny. And that day the incident, he got to hear the conversations between the books and the other stuffs which he has borrowed from his friend. And he realized, पहले उसको लगा, conversations detail में नहीं जा रही हूँ, बात वही समझो. उनकी बातचीत पहले तो ही रियलाइज करो, दिस कुडंट बी हैपन, ये सच्चाई नहीं है, आई एम ड्रीमिंग, आई एम विजुअलाइजिंग, आई एम हैविंग सम इल्यूजन कंडीशन. बट द वेरी नेक्स्ट डे व्हेन ही रियलाइज दैट एक्चुअली दैट थिंग वाज हैपन टू हिम, ही फील अशेम्ड ऑन हिम, उनको शर्म आई अपने आप पे. एंड ही रियलाइज कि अगर किताबें जो यहाँ से गई हैं और उन्होंने, अगर मैं उनकी बातें सुन सकता हूँ, ऑब्वियसली दे कैन हैव कॉन्वर्सेशन विद देयर ओनर्स ऑल्सो. तो उस, बिकॉज इसने तो प्रिटेंड किया था कि he hasn't taken, है ना, उसने सारे को कहा था कि मैंने नहीं लिया, मुझे नहीं मालूम. नाउ ही इसको लगा कि बेटर है कि दूसरे उनको दूसरों से पता चले, why should not I give to him. He returned all the stuffs to his friend and that day he decided that now on the next day he will demand or borrow anything from anyone when he was ready to give it them back. वो तभी किसी से कुछ लेगा जब वो लौटाएगा, नहीं तो नहीं लेगा. ठीक है, this is the story of the boy who borrowed. यही एक कहानी है. इसमें अगर हाफ ईयरली के हिसाब से अगर प्रिपरेशन करोगे तो क्वेश्चन आंसर्स तो बहुत नेसेसरी है, बट देर इज अ राइटिंग स्किल सेक्शन ऑल्सो, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. एक यहाँ का राइटिंग स्किल और दूसरा है तुम्हारे लिमिट्स ऑफ माइंड में एक लव्या का कैरेक्टर स्केच. ये दोनों आर वेरी इंपॉर्टेंट. तो जब भी करोगे इसको याद करना, अच्छे से करना, है ना. ये लॉन्ग क्वेश्चंस में होता है, 6 to 8 मार्क्स के बीच में आएगा ये इसका क्वेश्चन. दे आर वेरी इंपॉर्टेंट एक्चुअली. नाउ आप में से किसी ने कहा मैम लिमिट्स ऑफ माइंड पढ़ाइए, तो लिमिट्स ऑफ माइंड स्टोरी जैसे मैंने ये समझाई वैसे ही समझा देती हूँ लाइन वाइज. बिकॉज अगर मुझे पहले पता होता आई शुड ओपन द पीडीएफ, पर वो मैं नहीं खोल नहीं पाऊंगी और दैट विल टेक अ टाइम. और वी आर एट द स्कूल, तो नेटवर्क का भी इशू डेफिनेटली यहाँ पर बहुत होता है. आई वुड नॉट लाइक वेस्ट माई टाइम. मैं आज समराइज में मैं आपको, करण आर यू हैविंग एनी प्रॉब्लम, बहुत शक्लें बना रहा है. अनम्यूट योर सेल्फ, यू वॉन्ट टू से समथिंग. मैम आपका पिक्चर क्लियर नहीं आया. मेरा पिक्चर क्लियर नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, मुझे देख के भी क्या करोगे, वीडियो में देख लेना. आवाज आ रही है क्लियर मेरी? यस मैम. ठीक है, अभी आवाज से काम चला लो. मैं कोशिश करती हूँ, थोड़ा अपना नेटवर्क चेक कर लो बेटा. आप जहाँ बैठे हो आसपास थोड़ा अलग जगह पे जाके देखो, तो मे बी जब मैं पीडीएफ स्क्रीन शेयर करूंगी तो आपको देखने में आसानी. ठीक है,
that is a problem of network. Okay. Anyways, coming back to the chapter limits of mine, I know I am having a speed of not metro, not the carriage train. बुलेट भी नहीं है, ठीक ठीक चल रही है ना, पैसेंजर ट्रेन से थोड़ी सी ज्यादा स्पीड में जा रही हूँ. टाइम कम है, रिक्वेस्ट ज्यादा है, पता नहीं फिर नेक्स्ट टाइम कब मिलो तुम लोगों से. तो चाहती हूँ जो जो सोचा है वो कर लो. तो लिमिट्स ऑफ माइंड एक स्टोरी है एकलव्य की. उसके पहले एक प्रोवर्ब की बात करती हूँ. तो प्रोवर्ब कितने लोगों को पता है कि व्हाट इज अ प्रोवर्ब, एंड हु कैन टेल यू व्हाट इज अ प्रोवर्ब, दे कैन रेज देयर हैंड. Those who have an idea what is a proverb, they will raise their hand. Some students have raised their hand. Let's see. Suryansh, are you having any ideas? Suryansh? Okay, Harsh Kumar, Soli. Aditi, tumko main class ke bahar kar rahi hun, theek hai? Aditi, I am keeping you out of the class because you are not interested and I don't like the people who are not interested. मुझे बच्ची किसी से कोई काम नहीं कराती Aditi, और आप क्लास में बैठ के खा रहे हो and I don't like it. I am keeping you in the waiting room. Go and finish your lunch or breakfast, whatever. Okay, Vaishnavi Yadav, मुझे बताओ what is the problem? वैष्णवी हाँ बेटा, आपको पता है प्रोवर्ब किसे बोलते हैं? व्हाट हैपेंड वैष्णवी, अनम्यूट योरसेल्फ. मैं म्यूट थी तो. हाँ बताओ. मैम, प्रोवर्ब इज अ टाइप ऑफ सेंटेंस व्हिच गिव्स यू नॉलेज एंड एडवाइस. Not exactly, but okay. In a way, I can take that. I'm proverb with American English. And Indian English में नहीं होता है proverb. ऐसा तो नहीं है. Proverb तो सभी जगह है, हमारे पास भी है, है ना? चलो और एक दो हाथ दिखे. आराध्या, आप करो. आराध्या कुमारी. आराध्या, चलो लेती हूँ एक मिनट. प्रोवर्ब्स आर ग्रुप ऑफ वर्ड्स बट नॉट कंप्लीट. दे सेंटेंस की खासियत क्या होती है? सेंटेंस की खासियत दैट दे यूज टू गिव यू अ कंप्लीट सेंटेंस. पार्ट ऑफ सेंटेंस कह सकते हैं उसको हम. नॉट पार्ट ऑफ सेंटेंस. मेरा एक डेफिनेशन पहले कंप्लीट कर लूं, देन वी विल डिस्कस. सो प्रोवर्ब्स आर ग्रुप ऑफ वर्ड्स दैट गिव्स अस मीनिंग बट नॉट द कंप्लीट वन. ठीक है, दे आर सम हैविंग सम हिडन मीनिंग. उनके कुछ हिडन मीनिंग होते हैं एंड दे आर ऑल्सो यूज्ड इन आवर डे टू डे लाइफ. दैट मीन्स दे यूज टू गिव अस सम मीनिंग विच आर रिलेटेड फ्रॉम आर रेगुलर लाइफ. जैसे यहाँ पे जो आपने देखा है प्रोवर्ब, in this unit, that is where there is will, there is a way. जहाँ जा वहाँ रा, है ना? मतलब भी दे रहा है और एक hidden meaning भी दे रहा है. इसका एक मतलब भी है ना, बोलने के में बोलते हैं हम लोग जहाँ चाह वहाँ रा. मतलब अगर आप किसी चीज को honestly effort करोगे और अगर आप पाना चाहते हो तो difficulty not matter. ठीक है, वो मैटर ही नहीं करेगा कि क्या सामने में तकलीफ है या दिक्कत है. ये जो कहानी है हमारी लिमिट्स ऑफ माइंड, इसका जो हीरो या प्रोटेगनिस्ट या द लीडिंग कैरेक्टर है, ये है एकलव्य. बहुत लोगों, आप लोगों में से बहुत लोगों ने महाभारत देखा है, एकलव्य के बारे में बहुत फेमिलियर हो. टू द इलेक्ट्रिसिटी, कुछ बोलना है आपको?
Ma'am. Yes. Ma'am, a proverb is a well knowledge phrase or sentence that gives advice or say something that is generally true. Correct. It is a phrase. Phrase क्या होता है? वही तो है ना. Group of phrase होते हैं. Phrase है group of words that used to give meaning but not complete one. ठीक है? इनके कुछ hidden meanings होते हैं. मैं वही तो बता रही हूँ. मतलब है, लेकिन जो literal meaning है, जो पढ़ने मतलब होता है, इसके अलावा भी आपको ये ऐसे मीनिंग दे कुछ एडवाइस कुछ सजेशन हो जो आपके रोजमर्रा के लाइफ में आपके रियल लाइफ में यूज करने वाले ध्यान रखने वाले हैं. इनको हिंदी में हम बोलते हैं लोकोक्ति. ठीक है, लोकोक्ति या मुहावरा भी शायद आप लोगों ने पढ़ा है. ये वही है एक्चुअली. इडियम्स प्रोवर्ब्स ये सब वही चीज है. That will suggest you. तो ये जो हमारा कहानी है limits of mind. Limit का मतलब क्या होता है? एक बंधन है ना? Boundary. You can say it's a boundary. हमारा जो हीरो है यहाँ एकलव्य. महाभारत लोगों ने आप लोगों से देखा होगा और आप जानते हो कि महाभारत में कुरु प्रिंसेस की बात है, यानी कुरुक्षेत्र जो हमारे गुजरात में शायद कहीं है या मध्य प्रदेश, आई एम नॉट श्योर. आप एसएसटी पढ़ रहे हो भी, आप ज्यादा अच्छे से बता सकते. उस वन कौरव वंश के दो भाई थे, एक थे धृतराष्ट्र एक थे पांडु. धृतराष्ट्र के जो बच्चे हुए उनको हम लोग कौरव के नाम से जानते हैं और पांडु के पुत्र पांडव के नाम से. इन दो तो आज भी या इनके जो गुरु थे गुरु द्रोण. ठीक है, इन द स्टोरी यू विल रीड द बिगिनिंग ऑफ द स्टोरी बिगिंस विद अ फैमिली. एक परिवार की कहानी है एंड उस परिवार में है एक फादर मदर एंड अ बॉय. हिज नेम इज एकलव्य. एकलव्य उस परिवार का बच्चा है जिसको हस्तिनापुर नाम के जगह जहाँ ये इनका कौरव वंश का शासन था वहां से अलग हटके कुछ दूरी पे इनका घर था, इनकी झोपड़ी थी जहां ये रह रहे थे. Then there will be a question, why they were living away from Hastinapur? Hastinapur में क्यों नहीं रह रहे? क्योंकि उस वक्त का जो टाइम था उस वक्त सोसाइटी वॉज डिवाइडेड बिटवीन द लो बॉर्न्स एंड हाई बॉर्न्स. देर वॉज अ ह्यूज डिस्क्रिमिनेशन बिटवीन द पीपल. लोगों में ये भावना बहुत थी कि मैं ऊंचे कुल का हूँ और वो नीचे कुल का है ना. रिच एंड पुअर से भी बात होती थी बेटा. हाँ कह सकते हो दैट डिस्क्रिमिनेशन एग्जिस्ट ऑन द बेसिस ऑफ फाइनेंशियल एग्जिस्ट, बट ऊंचे कुल और वंश है ना. मैं बड़े कुल में पैदा हुआ, मेरी फैमिली बहुत वेल नोन है, दिस एंड दैट है ना. कास्टिज्म वाज देयर. इस वजह से इनको हस्तिनापुर में नहीं रहने दिया गया था बिकॉज दे वर सपोज टू बी लो बॉर्न्स. तो ये वहां से कुछ अलग हटके रहते थे एंड दिस वाज वेरी मच नॉट ओके विद एकलव्य. वाज नॉट ओके है ना. ही वाज एक्चुअली डिस्टर्ब क्योंकि इनको हर वक्त रोका जाता था कि आप उन उधर के बच्चों के साथ नहीं खेलोगे बिकॉज दे वर हाई बॉर्न. तो ही ऑलवेज यूज्ड टू हैव अ क्वेश्चन फ्रॉम हिज मदर कि भाई अगर सबको भगवान ने बनाया है, इफ गॉड हैज क्रिएटेड अस देन व्हाई दिस डिस्क्रिमिनेशन एग्जिस्ट बिटवीन अमंग अस. क्यों सारी अच्छी चीजें हाई बॉर्न्स के पास है और क्यों सारा तकलीफ पेन और सफरिंग लो बॉर्न्स के साथ है? बिकॉज़ ही वाज रियलाइजिंग द प्रॉब्लम्स व्हिच हिज फैमिली वाज हैविंग एंड ही वाज नॉट ओके विद दैट. One day, what happens, जहां ये लोग रहते थे वहां बहुत सारे चैरियट्स आए और उस चैरियट्स में इसने देखा कौन आ रहे थे, कुरु प्रिंस है ना. जो कौरव राजकुमार थे या कुरु प्रिंस में दोनों आ रहे थे है ना, कौरवाज एंड पांडवाज बोथ. ये अपने गुरु के साथ वहां पे they were there for practicing archery. ठीक है, archery बोलते हैं. There is a boy. ओझा, ओझा जी आप कब से ऐसे हो गए? अमरेश फॉरगेट अबाउट सुप्रिया मैम, सुप्रिया मैम को भूल गए तुम?
यू आर लाइंग ऑन द बेड, तुमको तो पता है ये बात. I didn't used to appreciate with you. So now what happened? इनके फादर ने इनको अलर्ट किया कि आप वहां नहीं जाओगे. क्यों? क्योंकि वहां पे प्रिंस यानी राजकुमार आए हैं अपने गुरु द्रोण के साथ प्रैक्टिस करने के लिए धनुर्विद्या, ठीक है, धनुष लेके. अब ये जो बच्चा था एकलव्य, he was so much attracted, है ना, उन धनुष से या उन राजकुमारों का जो वो ट्रेनिंग चल रहा था वो दूर से देख के बहुत ज्यादा वो फैसिनेटेड हो गए. He was attracted towards that archery and he decided that he will also learn this archery and became the best archer. He decided his target. Now, what happens? After the practice session, Akshat and Akshita. Akshat, Akshita. Are you here? आप यही हो? ओके, मुझे लगा आपका कुछ अलग कॉन्वर्सेशन चल रहा है. एनीवेज, अगर प्रॉब्लम है तो बताना जरूर, है ना, मैक्सिमम कोशिश करूंगी क्लियर कर दूं. ओके, नाउ व्हाट हैपेंस, ही वेंट टू दैट द टीचर हु वाज टीचिंग देम एंड ही रिक्वेस्टेड that I also want to be an archer. But Drona as a teacher has given a very wrong answer. क्योंकि एक टीचर के लिए, एक गुरु के लिए हर एक बच्चा, हर एक लर्नर एक जैसा होता है. लेकिन उस वक्त के हिसाब से द्रोण ने उनको एक स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर दिया कि I can't teach you. Why? Because you are a low born. You belong from a low born family. But तो एकलव्य has decided. इसने decide कर रखा था कि चाहे कुछ हो जाए, he will become an archer. उसको तो बनना ही है. राधिका, how are you? Why so sad? क्यों दुखी दुखी दिख रही है? हाँ, just keep smiling. Bore कर रही हूँ. Bore कर रही हूँ. Okay. No. चलो. तो वापस से आते story पे. And he requested, और वो the teacher denied कर गए, उन्होंने उसको नहीं सिखाया. But he was so determined. Eklavya was very much determined that what the difficulties will come in front of me doesn't matter. I will become a archer. And what he has done, he has taken a step forward. He carved a statue. उसने एक मूर्ति बनाई, है ना? Imagining Drona. Drona को दिमाग में रख के उन्होंने एक वुडन लकड़ी का, ठीक है, वुडन स्टैचू बनाया और ही स्टार्टेड प्रैक्टिसिंग. रोज जाते थे और उनको ये समझ के कि मेरे गुरु हैं. थिंक अबाउट द बॉय, वो कितना डिटरमाइंड था, है ना. एंड आई विल रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू कि आप वैसा ही अपने आप को फोकस्ड रखिए, वैसे ही अपने आप को डिटरमाइंड रखिए कि मुझे ये लाइफ में अचीव करना है. डिफिकल्टीज आती है बच्चों, बहुत सारी डिफिकल्टीज आती हैं, फेलियर्स आते हैं, है ना. जरूरी नहीं है कि आप एक ही बार में सक्सेस मिल जाए, फेलियर्स आते हैं. बट व्हाट द थिंग वी हैव टू डू एज अ लर्नर, वी हैव टू फोकस, वी हैव टू डिटरमाइन, है ना. सिर्फ लर्निंग के लिए ही नहीं, लाइफ में अगर आप किसी भी चीज में आपको सक्सेस चाहिए तो आपको अपना डिटर्मिनेशन पावर हमेशा स्ट्रॉन्ग रखना पड़ेगा. एंड दैट इज द मोस्ट एडोरेबल और एडमायरेबल quality of Eklavya which we should learn. Ankit Chaudhary ko pata nahi mata ji aa gayi hai, wo dikh raha hai screen pe, kabhi nahi dikh raha hai. Ankit kya baat hai, Ankit English reader dikh raha hai, tum mata ji aa gayi hai. Mata ji aati hai na to log aise se karte hain. Oh my god, he is doing like that. Ankit, are you okay? Sir hila ke batao, sir hila ke batao beta, sabko unmute kaise karu 40 minute ke period mein. ओके, चलो ठीक है. उसने सीखना शुरू किया, सीख भी गया. एंड एक दिन वापस उस वक्त जब उनकी प्रैक्टिस चली रही थी, प्रिंस की प्रैक्टिस, जो राजकुमार आए थे वो प्रिंस प्रैक्टिस कर ही रहे थे, ही हिट अ टारगेट विच वॉज वेरी डिफिकल्ट. और ड्रोन का सबसे फेवरेट था, फेवरेट स्टूडेंट था अर्जुन, है ना. अर्जुन के अलावा उस टारगेट को हिट करना किसी के बस की नहीं थी. लेकिन बिफोर Arjun do that, there was an arrow hit by Eklavya. He came in front of Guru
एंड ही टच्ड हिज फीट। स्टिल देखो कितना रिस्पेक्ट, गुरु ने अपना काम नहीं किया ईमानदारी से, लेकिन इसने उस वक्त भी गुरु के लिए कितना रिस्पेक्ट, उसने मन से माना था ही इज माय टीचर, है ना। टच्ड हिज फीट, शोन हिज ग्रेटिट्यूड टुवर्ड्स हिज टीचर एंड टोल्ड हिम। तो फिर द्रोणा को बड़ा आश्चर्य हुआ एंड ही थॉट कि इसने तो प्रॉमिस किया है, द्रोण ने एक्चुअली प्रॉमिस कर रखा था अर्जुना को दैट ही विल मेक हिम द बेस्ट आर्चर। और उन्होंने ये सोचा कि जब ये बच्चा बिना किसी टीचर के इतना डिटरमाइंड है कि इतना डिफिकल्ट एम हिट कर सकता है, तो ये कैसे अर्जुन को, ये इनको लगा कि इन्होंने जो प्रॉमिस अर्जुन को किया, सत्यम मिश्रा बहुत घूम रहा है ना, स्कूल आ ही रहे हो बच्चों, 16 से सब आप लोग स्कूल आओगे, आज पेपर में एक आर्टिकल है, गो एंड चेक इट आउट, आपके स्कूल खुलने वाले हैं, बी हैप्पी। तो एंड बहुत बच्चे बहुत मुस्कुरा भी रहे हैं कि फाइनली वी विल गो टू आवर स्कूल आफ्टर अ लॉन्ग लॉन्ग ड्यूरेशन, है ना। कुछ नए बच्चों के साथ तो बड़ा है कि 2 साल से स्कूल आ ही नहीं रहे, एडमिशन लिए और घर ही पे चल रहा है। तो दिस वे ही शोड हिज रिस्पेक्ट। तो इनको ये डर हो गया कि नाउ द प्रॉमिस ही मेड टू अर्जुना ही विल नॉट मेक इट अप। तो वो व्हाट ही हैज डन, ही टोल्ड ओके आई एम योर टीचर देन गिव मी माय गुरु दक्षिणा एंड ही डिमांडेड अबाउट हिज राइट थंब, उनका दाहिनी हाथ का अंगूठा मांग लिया। और उनसे कैन यू इमेजिन एनीवन हु कैन लर्न आर्चरी विदाउट अ थंब राइट थंब, इट्स जस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। बिना जब तक सब लोग ये सोच ही रहे थे, एकलव्य ने अंगूठा काटा और अपने टीचर को दे दिया एंड ही लेफ्ट दैट प्लेस। बात हो गई, ये लोग वहां से चले गए। काफी लंबे टाइम के बाद जब महाभारत का युद्ध चल रहा था, अब सब लोगों को पता है कि द्रोण जो थे वो दुर्योधन के साइड से थे, है ना। ही वॉज फाइटिंग अगेंस्ट पांडवा, ही वॉज अगेंस्ट पांडवा एंड व्हाट ही हैज डन, obviously at that time last होते होते पर्व की स्थिति बहुत खराब हो गई थी, तो he was very much worried, he was sitting in his tent and suddenly he saw his that boy जिसके साथ इन्होंने ये injustice किया था, इन्होंने उसको अपने सामने देखा and he can't recognize। तो ये बच्चा उनको बोला कि सर, गुरु उनको प्रणाम करने के बाद, उनको नमस्कार करने के बाद, कि आप ही की वजह से आपने जो उस दिन मेरे साथ किया, यू हैव टेकन माय राइट थंब एंड दिस हैज कंपेल्ड मी कि मैं लेफ्ट हैंड से लेफ्ट थंब और अपने दोनों पैरों से धनुष चला सकूं और मैं आज आपके सामने आपकी हेल्प करने के लिए आया हूँ। आई नो यू आर इन प्रॉब्लम, यू नीड्स हेल्प and I am here to help you। So ये कहानी थी कि now that time उनको realize हुआ कि उसने actually वो point out किया था, उनको एकलव्य ने एक statement दिया था कि आपकी जो ये बाण है ये तो जब चलती है तो अपने लिए कोई boundary set नहीं करती है, तो आप सिखाने के वक्त ये limit क्यों डाला कि आप सिर्फ high bonds को सिखाओगे और low bonds को नहीं। तो बच्चों, सीखने के लिए या सिखाने का या किसी भी काम करने के लिए आपका डिटर्मिनेशन मैटर करता है, बिकॉज योर बॉस इज योर ब्रेन, ठीक है। आप जहां ये सोच रहे हो कि नाउ आई एम डन, अब नहीं हो सकता, वहीं पे आपकी बाउंड्री फिक्स हो गई, ठीक है। जब तक आप नहीं बोलोगे, आप नहीं सोचोगे, दैट इज नॉट योर लिमिट, दैट इज लिमिट ऑफ माइंड। यही कहानी है। Although all the difficulties, the adverse conditions Eklavya faced, but he was determined that he wanted to be an archer, he wanted to be an archer, and he will be an archer. That made him to achieve that thing, and he became the best archer. कितनी परेशानियाँ आईं, उसको टीचर नहीं मिले, है ना? उसका अंगूठा चला गया, but फिर भी वो आर्चर बना। So that is the lesson of this chapter, that you should learn the determination of
Eklavya and use it in your learning process. Am I okay with the story, students? Samajh mein aa gayi? Okay. Now let's see how much I can do with the apostrophe. Time bahut kam hai, but dekhti hu main kya main aapko dikha sakti hu apostrophe mein. Let's see. So here we go. There is a PDF of apostrophe. Dekho ye kitna work karta hai. So what is an apostrophe? I think chapter to aap logo ka ho hi chuka hai. Apostrophe is a punctuation mark, hai na? It is a punctuation mark which used to show. Ye kis liye hota hai? Ye show karta hai. Iske do uses hote hain, hai na? What are the uses? If somebody will ask what is an apostrophe, aapka answer hoga apostrophe is a punctuation mark and it is used to form contractions or to show possessions. What are contractions? Contractions bolte hain bachcho words ke slow. Ye itna irritating hai, sir pe haath rakh ke let gaye, sir dukhne laga. Main continuous bol main rahi hu, कहानी मैं सुना रही हूँ, थक आप लोग रहे हो, हाय भगवान, ओह माय गॉड, व्हाट टू डू नेक्स्ट, बताओ. ये तो मेरे साथ ना इंसाफी कर रहे हो बच्चों. एटलीस्ट गिव मी योर स्माइल, है ना? सभी कभी मैं आऊंगी आपके साथ. अभी फिलहाल गिव मी अ स्माइल एटलीस्ट एवरीवन, बिकॉज नाउ आवर क्लास इज गोइंग टू बी एंड. अभी कम से कम